तो कैसे हैं आप लोग। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटीक कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज एक फिर से नया पीसी बिल्ड का वीडियो लेके मैं हाजिर हूं आपके लिए। तो आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो है एमडी की तरफ से बहुत शानदार। यहाँ पे आज हम एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे जिसकी कॉस्ट है 58,000 रुपये, 58,000 का यहाँ पे आज हम सीपीयू बिल्ड करेंगे। तो दोस्तों मेरे कस्टमर है जो भोपाल में रहते हैं, उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे और मुझसे कांटेक्ट किया था कि उनको भी एक गेमिंग पीसी चाहिए। तो फाइनली ये वाला बिल्ड मैंने उनको करके दिया है। उन्होंने इस पीसी का बिल्ड करवाया है स्पेशली गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए इस पीसी का बिल्ड उन्होंने करवाया हुआ है। तो यहाँ पे हम आज 58,000 में बहुत कम बजट में एक अच्छा पीसी बिल्ड करेंगे जो कि गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए बहुत शानदार ये रहेगा। तो आइए हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनके टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट इस बिल्ड का वो है एक सीपीयू प्रोसेसर। तो जो सीपीयू हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया हुआ है एमडी की तरफ से आने वाला R5 3500 एमडी का राइजन 5 3500 हमने सीपीयू इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि 6 कोर 6 थ्रेड्स में आता है। बहुत शानदार रहता है बजट गेमर्स के लिए, बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है वीडियो एडिटिंग में और गेमिंग में। तो यहाँ पे जो सीपीयू हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 11,400 रुपये, 11,400 में ये प्रोसेसर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आपको ये बजट गेमिंग पीसी बनाना है 50 से 60,000 रुपये का, जिसमें आपको अच्छा ग्राफिक्स कार्ड चाहिए और 16 GB रैम भी चाहिए, तो आप ये वाला सीपीयू इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म कर देगा गेमिंग में और एडिटिंग में। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450M DS3H, जो कि एक एंटी लेवल का B450 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है। बजट ये B450 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है। तो अगर आप बड़े मदरबोर्ड नहीं खरीद पा रहे हैं, फुल साइज के ATX मदरबोर्ड आप नहीं परचेस कर पा रहे हैं, आपका बजट नहीं है, तो आप ये वाले माइक्रो ATX वाले मदरबोर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत शानदार रहते हैं बजट गेमिंग पीसी के लिए। तो यहाँ पे जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,800 रुपये, 7,800 में आपको मिल जाता है। और अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं, हमने इस बोर्ड पर रिव्यू वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है एडेटा की तरफ से आने वाली 3000 मेगाहर्ट्ज की 8+8 में 16 GB। ये वाली रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज की है, 8+8 में 16 GB यहाँ पे हमने इस्तेमाल की। बहुत बढ़िया रहेगी, शानदार रहेगी। 16 GB रैम काफ़ी रहती है वीडियो एडिटिंग के लिए और गेमिंग के लिए। तो मैंने पहले भी आपको कहा है कि जब भी आप रैम चूज करते हैं तो हमेशा 8+8 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करें, हमेशा 8+8 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि ये 3000 मेगाहर्ट्ज की होनी चाहिए, 3000 मेगाहर्ट्ज की होनी चाहिए। तो बहुत बढ़िया सिस्टम हमारे यहाँ पे परफॉर्म करता है गेमिंग में और एडिटिंग में। तो यहाँ पे जो रैम हमने इस्तेमाल की है इसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में रैम आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है WD की तरफ से आने वाली 240 GB की 240 GB की M2 SSD वाली इस्तेमाल हमने इस बिल्ड में की है। तो दोस्तों SSD लगाने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, काफ़ी अच्छी स्पीड मिलती है हमें गेमिंग में और एडिटिंग में। तो यहाँ पे जो SSD हमने इस्तेमाल की है इसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है इस बिल्ड का वो है एक हार्ड डिस्क। तो हमेशा की तरह जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो सीगेट की तरफ से आने वाली बरकुड़ा ग्रीन 1000 GB की 1 TB की 7200 RPM की ये वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि 7200 RPM की रहेगी, बहुत शानदार परफॉर्म करेगी। तो यहाँ पे जो हार्ड डिस्क हमने ली है उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक पावर सप्लाई एसएमपीएस। तो जो एसएमपीएस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला 550 वाट का ये वाला एसएमपीएस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत शानदार है, बढ़िया सफिशिएंट है इस बिल्ड के लिए, सारे पार्ट्स के पावर को हैंडल कर लेगा। तो यहाँ पे जो हमने एसएमपीएस इस्तेमाल किया इसकी कॉस्ट है 3750, 3,750 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है इस बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला V200 एक फुली RGB कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बहुत शानदार RGB कैबिनेट रहता है। साइड से पूरा ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है और आगे से भी ये ट्रांसपेरेंट रहता है। इसमें 4 फैन रहते हैं, आगे वाले जो फैन रहते हैं 3 वो पूरी तरह से RGB रहते हैं और पीछे वाला जो फैन है वो नॉन RGB रहता है। साथ ही इसमें एक स्विच भी रहता है, उस स्विच से आप इसके RGB मोड्स को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत शानदार यहाँ पे एक RGB कैबिनेट हमने इस्तेमाल किया है फ्रॉम थर्मल टेक। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 5,000 रुपये, 5,000 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो इस बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड जीपीयू। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 1650 सुपर 4 GB DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि एक बजट गेमिंग ग्राफिक्स कार्ड रहता है, DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड रहता है।
अगर आप बड़े DDR6 मेमोरी वाले ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगा पा रहे हैं तो आप ये वाला ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है गेमिंग में और एडिटिंग में। तो यहाँ पे जो हमने ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 16,000 रुपये, 16,000 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों हमने देख लिया कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। तो आइए अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद में हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
with the ancient ninja master. I see some bad drivers, but you! Woo-ho-ho!
तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को यहाँ पे असेंबल कर लिया है। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार लग रहा है, बहुत परफेक्ट ये लुक दे रहा है। एक बहुत ही शानदार यहाँ पे 8GB पीसी हमने बनाया है, क्योंकि हमने जो कैबिनेट इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो एक बहुत ही शानदार यहाँ पे फुली 8GB केस इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से इसका लुक बहुत शानदार आ रहा है। वहीं अगर कंपोनेंट की बात करते हैं तो बहुत कम बजट में हमने यहाँ पे एक अच्छा पीसी बना लिया है, जो कि गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए एकदम शानदार रहा है। अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख लिए, जो कि बहुत शानदार परफॉर्म कर रहा है गेमिंग में। काफ़ी अच्छे हमें FPS इस पे मिल रहा है। अगर एडिटिंग की बात करते हैं तो आप इस पीसी का इस्तेमाल एडिटिंग के लिए भी कर सकते हैं, बहुत शानदार परफॉर्म करेगा ये एडिटिंग में। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं जिसके लिए आपको बजट 60,000 रुपये, 60,000 रुपीज़ है, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं। 100% एकदम परफेक्ट रहेगा ये गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों अगर कंपोनेंट की बात करते हैं तो हमने जो इस बिल्ड में कंपोनेंट इस्तेमाल किए वो बहुत कम बजट में यहाँ पे अच्छे कंपोनेंट इस्तेमाल कर लिए और बहुत शानदार यहाँ पे एक गेमिंग पीसी हमने बना लिया है। CPU की बात करते हैं तो वो भी हमने 3500 वाला 6 कोर 6 थ्रेड का इस्तेमाल कर लिया है। रैम भी हमने यहाँ पे 16GB ले ली है और ग्राफिक्स कार्ड भी हमने 1650 सुपर 4GB DDR6 मेमोरी वाला ले लिया है। तो बहुत शानदार यहाँ पे कॉम्बिनेशन हमने इस्तेमाल किया है, बहुत बढ़िया पीसी यहाँ पे बना है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है। तो जो CPU जो प्रोसेसर हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 11,400 रुपये, 11,400 में ये CPU आपको मिल जाएगा। जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,800 रुपये, 7,800 में ये बोर्ड आपको मिल जाएगा। जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में रैम आपको मिल जाएगी। जो SSD हमने ली है उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाएगी। जो हार्ड डिस्क हमने चूज़ की उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। जो पावर सप्लाई हमने लिया उसकी कॉस्ट है 3750, 3,750 में SMPS आपको मिल जाएगा। जो कैबिनेट हमने लिया उसकी कॉस्ट है 5,000 रुपये, 5,000 में ये कैबिनेट आपको मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने लिया उसकी कॉस्ट है 16,000 रुपये, 16,000 में ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाएगा। तो पूरा जो CPU बन के कंप्लीट हुआ है वो 58,000 रुपीज़ में, 58,000 रुपये में CPU बना है। इस बजट के अंदर ये CPU बहुत परफेक्ट रहेगा गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। आराम से आपकी हाई एंड गेमिंग, अल्ट्रा गेमिंग करा देगा और हाई एंड एडिटिंग भी आप इसमें कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई पीसी परचेस करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लाल घटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट करके किसी भी तरह का पीसी का ऑर्डर हमें दे सकते हैं, जो हम आपके घर पर भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं पीसी बिल्ड के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।